हलो हाई नमस्कार आने वाला है दीपावली का तिहार और इस फैस्टिव सीजन से जुड़े एक खाज फूल की जाड़कारी लेगर मैं हूँ आपके साथ आरजे रश्मी शर्बा तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गैंदे के फूल के बारे में कुछ विशेश मजाड़कारी जहां गैंदे के फूल का प्रयोग वैसे तो हम पूजा में करते हैं बंदर्बार में करतेए हैं और रंग diva को शुक में यह अगर आप इसकी फूल अपें जदो में आई हुई ओर आपको भी फूला को शौक है तो आपने घरट गर कंले में गैंदे के पू उसमें खास बात ये होती है कि बहुत दिन तक ताजा बना रहता है और इसकी सुगंध भी लंबे समय तक पनी रहती है गेंदे के जो फूल हैं उसमें बहुत सारी विराइटी होती है लेकिन जो हजारा का फूल होता है बहुत सारी पतियां होती है और काफी गुथा हुआ फूल होता है साइज में बहुत बड़ा होता है तो इसकी बहुत डिमांड रहती है बजार में सजावट के साथ साथ में गेंदे के फूल का इस्तिमाल कई बीमारियों में भी किया जाता है क्योंकि इसमें कई ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो दर्द से आराम दिलाने का काम करते हैं कई बीमारियों का रामबान इलाज है गेंदे का फूल और गेंदे के फूलों के क्या फायदे हैं मैं बताने जा रही हूँ आज आपको गेंदे के फूल में कई ऐसे तत्व पाय जाते हैं जो दर्द में आराम दिलाने का काम करते हैं घाव भरने में भी ये गारगर ओशदी की तरह प्रभावी है और अगर किसी को अलसर की समस्या है तो गेंदे की फूल की चायपीना उसके लिए विशेश तोर पर फायदे मन रहेगा गेंदे के फूल को गरीबों का केसर भी कहा जाता है गेंदे के फूल का इस्तेमाल रंजक के रूप में भी किया जाता है और अगर और आखों से जुड़ी हुई कई तरह की बीमारियों में भी इसके बहुत फायदे बताए गए हैं गेंदे का फूल एक पहतरीन सोंदरे उत्पाद है ये दवजा को लंबी समय तक जवान बैनाई रखता है गेंदे के फूल में कई ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो अलसर और घाव को ठीक करने में मददगार होते हैं यहां तक कि इसके फूल का इस्तिमाल इत्र बनाने में भी किया जाता है गेंदे के फूल से नैचुरल कलर भी तयार किया जाता है तो बस इस बार आपकी घर में जब पूजा के लिए आप गेंदे के फूल लेकर आएं तो पूजा के बाद ने उन्हें इधर उधर वेस्ट मत कियेजेगा हो सके तो उनका सही प्रयोग कीजेगा और एक प्रयोग और आप कर सकते हैं पूजा के बाद बचे हुए इन फूलों का प्रयोग आप खाद बनाने में भी कर सकते हैं किसी एक जगह इनको एकटा कर लें और इनको मिट्टी में दबा दें कुछ समय बाद में इनसे बहुत ही बेतरीन खाद भी बन सकती है तो है ना फ